एक बच्चा गायब हो गया। किसी ने उसका फोटो व्हाट्सएप पर डाल दिया कि बच्चे को ढूंढने के लिए फोटो फॉरवर्ड करें। शाम को बच्चा वापस आ गया, लेकिन आज 1 साल हो गया और उसका फोटो अब भी फॉरवर्ड हो रहा है। बच्चा जहाँ भी जाता है, लोग उसे पकड़कर उसके घर छोड़ आते। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? बाबा अपने भक्त से, तू इतना परेशान क्यों है? भक्त: बाबा, पूजा अर्चना में मेरा मन नहीं लगता। बाबा: कोई बात नहीं, तू कुछ दिन पूजा अर्चना दोनों को आश्रम छोड़ दे, हम मन लगा लेंगे। सतयुग में गुस्सा होने पर श्राप दे देते थे और कलयुग में गुस्सा होने पर ब्लॉक कर देते हैं। डिजिटल श्राप। इंसान का दिमाग 24 घंटे काम करता है, सिर्फ वो 2 बार ही बंद हो जाता है। पहला एग्जाम के समय और दूसरा बीवी पसंद करते समय। दोस्तों, मैं सोच रहा था कि फेसबुक बंद कर दूं, लेकिन इसका ढक्कन नहीं मिल रहा। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? पत्नियां पति से एक ही स्थिति में हार स्वीकार करती हैं, बस हार सोने का होना चाहिए। टीचर रजनीकांत की फिल्म रोबोट से क्या सीखने को मिलता है? छात्र: यही कि लड़की सिर्फ इंसान का ही नहीं, मशीन का भी दिमाग खराब कर सकती है।